टीवीएस जुपिटर किक साइड हम लोग ओपन किया है। ये जो क्लच पुली है हम लोगों का, यहाँ पे कुछ शोर मचा रहा है, कट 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 ऐसे करके साउंड गाइड कर रहा हूँ। चलिए आपको दिखाते हैं। आइए इस प्रॉब्लम को हम लोग सॉर्ट आउट करते हैं। ठीक है, ओपन करना पड़ेगा। ये जो क्लच पुली है हम लोग पूरा ओपन किया है। आप देख सकते हैं ये जो पुली है यहाँ पे ऐसे करके फीड होता है दोस्तों। तो यहाँ पे एक 3 लॉक रहता है और यहाँ पे थोड़ा लूप रहता है दोस्तों, क्योंकि ये जो बेल्ट हम लोगों का जब पिकअप देता है तो टाइट होने हम लोगों का जो एलेविल है वो आगे बढ़ता है दोस्तों। तो यहाँ पे थोड़ा ये रोटेट करता है ऐसे करके। ठीक है, आई होप आपको समझ में पा रहा है दोस्तों। लूब्रिकेट करेंगे दोस्तों और हम लोगों का करते हैं ऐसे करके रोटेट करते हैं। आई होप आपको